वीरेंद्र कुमार जैन का नमस्कार। मित्रों, बदलते मौसम में या साल भर में किसी किसी को हमेशा सर्दी खांसी जुकाम बना रहता है या होते रहता है। तो इसका एक आपको सर्दी या घर पे करने का इलाज बता रहा हूँ। आप 1 गिलास पानी लीजिए, उसमें 5 पीसे हुए लौंग, 5 पीसी हुई काली मिर्च, 1 चुटकी सोंठ पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 20-25 पत्ती तुलसी और 25 ग्राम गुड़ मिलाकर उस पानी को इतना उबालें कि 1 गिलास का यानी 200 ml है तो वो 50 ml से भी कम रह जाए। ये सुबह शाम दोनों टाइम पीना है। आप इसको लगातार तब तक सेवन करिए जब तक कि आपकी सर्दी खांसी जुकाम खांसी और भी इसे लंग्स से संबंधित कोई तकलीफ है तो वो लोग भी इसका उपयोग कर सकते हैं। धन्यवाद।